ये 3 बाइक पर गलती से भी एग्जॉस्ट मत लगा देना, और अगर आप लगाते हो तो सामने वाले का रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। और लास्ट वाला तो आपका फेवरेट है, तो उसे गलती से भी मिस मत करना। लेकिन उससे पहले अगर आपका भी सपना है कोई सुपर कार लेने का तो वीडियो को लाइक करो, और अगर आपका सपना है कोई सुपर बाइक लेने का तो चैनल को सब्सक्राइब करो। नंबर 1 में आता है कावासाकी निंजा Z900, जिसका साउंड बिना एग्जॉस्ट का ऐसा है कि दिमाग हिला दे, और एग्जॉस्ट लगा के तो पागल ही कर देगा। नंबर 2 में आता है KTM Duke 1290, जिसका साउंड एग्जॉस्ट लगाकर ऐसा है कि सामने वाले को बेहोश कर दे। अब नंबर 3 में आता है इन सब की सरदार कावासाकी निंजा H2R, जिसका साउंड आप खुद ही